आमचे ॲडव्होकेट अवनी तीर्थराज सिंग हे आमचे प्रमुख पाहुणे आपले सर्व इथे ग्राउंडचं जे आयोजनात आयोजन केलेलं आहे ते आपले भावी आमदार ॲडव्होकेट अवनी स्थराज सिंग यांच्या आयोजनाखाली मुंबई काँग्रेस महासचिव ऍडव्होकेट अवनीश तीर्थरा सिंह यांचा वर्सोवामधील युवा भूमिपुत्राने भावी आमदार म्हणून केला उल्लेख कॅस बॉयज यांच्या वतीने वर्सोवा येथील गणेश मैदान येथे तब्बल दहा वर्षांनंतर भव्य फुटबॉल स्पर्धा संपन्न झाली या फुटबॉल स्पर्धेत श्री स्नेहा महादेव स्पोर्ट्स क्लब विजेता संघ ठरला तर श्रीहरिविजय स्पोर्ट्स क्लब उपविजेता संघ ठरला या स्पर्धेसाठी मुंबई काँग्रेस महासचिव यांनी सहाय्य केल्यामुळेच वर्सोवामधील युवा तरुण फुटबॉल प्रेमींसाठी ही स्पर्धा पार पडली ज्यात यावेळी संकेत धांगा यांनी आपली प्रतिक्रिया दिली अवनीश अवनीशराज सिंह देखिए जब भी सर हम लोग स्पोर्ट्स के बहुत शौकीन है बहुत सालों से हम लोग खेलते थे लेकिन पिछले आठ दस सालों से कोई आयोजन नहीं हो रहा है तो उनके उत्साह को देखकर उनके जो उनके अंदर एक भावना थी उसको देख के मुझे लगा कि इस फेस्टिवल का आयोजन किया जाए और उसी कड़ी में आज हम लोगों ने ये किया है भाईड़ी, भाईड़ी। तो दो हजार चौदह के बाद में आज आयोजन किया जा रहा है बड़ा रहा है अपने तो बड़ा अब देखिए ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो युवा खेलना चाहता है उनके अंदर वो एक क्षमता है खेलने का उसको एक प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है और ये पिछले दस साल से नहीं हो रहा है तो यहाँ के जो आयोजक कमेटी है और जो केसी सी बॉयज वाले हैं उन्होंने मुझे संपर्क किया कि सर अगर आप इसमें शामिल होइए हमारे साथ तो हम लोग इसका आयोजन करें तो मैंने बोला भाई मैं इसका पूरा जो भी है इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ बस आप लोग इसका अच्छे से आयोजन करिए और आप देख ही रहे हैं, इतने बरसात में इतना अच्छा आयोजन हो रहा है दो हजार चौदह के, के, के बाद एक दशक के बाद ये कार्यक्रम कार्यक्रम हो रहा है और जो के आयोजक उन्होंने कहा कि भावी आमदार अवनीश का सहयोग उसको कैसे देखते हैं अब ये दोनों तो मतलब पहला वाला चीज तो सही है और दूसरा वाला अगर लोग चाहेंगे तो भी सही हो जाएगा दो के बाद दस साल बाद तो हो ही रहा है ये दुर्भाग्यपूर्ण है बट लेकिन ठीक है 2010 14 से लेके 2024 वाकई में दुर्भाग्यपूर्ण है जहाँ युवाओं की आवाज़ नहीं सुना जाता है महिलाओं की आवाज़ नहीं सुना जाता है बेरोजगारों की आवाज नहीं सुनी जा रही महंगाई नहीं देखा जा रहा है तो ये सारे दस साल में ये सारे मुद्दे गायब थे और मुझे लगता है दो से एक नई शुरुआत होगी एक आप देख रहे हैं आयोजन हो रहा है और इसको कंटिन्यू करेंगे आगे हम लोग तो अभी जो आप जो कार्यक्रम का आयोजन हो रहा है में हो रहा है की युवा पीढ़ी भी आपके साथ है है लगता कि आने वाले चुनाव में इसका आपको फायदा देखिए ये एक सामाजिक राजनीतिक जीवन में जो भी काम कर रहा है उस उसका एक काम ही है लोगों को जोड़ना और लोगों के काम में आने में उसी प्रक्रिया में हम लोग लगे हैं और मैं बार बार यही बोलता हूँ की कॉर्पोरेटर ये सब सारी चीजें बाई प्रोडक्ट है वो टारगेट रख के कोई काम नहीं करना चाहिए और मेरा तो यही मानना है कि आप अपना काम करते रहिए बाकी सब होता रहता है अपने यहाँ तो देखिए सबसे बड़ा उद्देश्य जो है हम लोगों के पार्टी के का गठबंधन का बीजेपी को हराना है और उसके लिए जो सबसे सुटेबल कैंडिडेट कैंडिडेट है वो सारी पार्टियों के हाईकमान मिलकर चुनेंगे और संजय पांडे जी का जहां तक सवाल है कांग्रेस पार्टी में हर किसी का स्वागत है और उनका भी स्वागत है और टिकट की दावेदारी की जो बात है वो क्लेम कर सकते हैं क्लेम करने में कोई बुराई नहीं है लेकिन पार्टी हाईकमान आंख नाक कान सब खुला हुआ है स्थानीय लोगों का जो भाव है उसको देखते हुए कैंडिडेट चुनेंगे ऐसे मुझे भरोसा है और ऐसा होगा देखिए मैं पिछले कई सालों से जितने भी स्पोर्ट्स के इवेंट होते हैं उसमें डायरेक्ट या इनडायरेक्ट में जुड़ा हुआ हूँ और मतलब सैकड़ों ऐसे कार्यक्रम हो चुके हैं और आगे भी मैं करता रहूंगा जो मेरी ताकत है मेरी क्षमता है और युवाओं के साथ मेरा एक अलग ही एक संबंध है इसलिए क्योंकि मैं भी स्पोर्ट्स में पर, मेरा इंटरेस्ट बहुत था बचपन से मैं भी बहुत सारे स्पोर्ट्स खेलता था तो एक ऑटोमेटिकली तो जो है एक कनेक्शन हो जाता है और मैं चाहता हूँ कि ऐसा जुड़ाव लगा रहे आगे भी बनता रहे अच्छा दोन हजार चौबीस या मौसमी हंगामा मध्य वर्सोवा कोलेवाडा मध्य युवा सर्व खिलाड़ू आज का फुटबॉल स्पर्धा आयोजन के आमचार कोलेवाड़ी हरिविजय तेरेकर कोली समाज संस्थे तसेच हरिविजय स्पोर्ट्स क्लबच्या अंतर्गत आमचा जो के एस बॉईज आहे आणि याचं प्रमुख आयोजन ॲडव्होकेट अवनीश तीर्थराज सिंग यांच्या आयोजनाखाली आम्ही आयु याचं फुटबॉल स्पर्धेचं आयोजन केलेलं आहे ही आमची जी फुटबॉल स्पर्धा आहे व आमचा जो के एस ग्रुप आहे के एस बॉईज ग्रुप हे आम्ही गेल्या गेल्या मागील दहा वर्षामध्ये दोन हजार चौदामध्ये आमचे जे असेच प्रकारचे भव्य दिव्य आम्ही फुटबॉल स्पर्धेचं आयोजन केलं होतं ते आयोजन आम्ही आख्या मागे मागील पासून तर आतापर्यंत दहा वर्षानंतर आम्ही दोन हजार चौद चोवीसमध्ये आयोजन करत आहोत व याचा पूर्ण पाठिंबा आमचे प्रमुख आयोजक ॲडव्होकेट अवनीश तीर्थराज सिंग यांचा खूप मौलाचा वाटा आहे व त्यांचा हातभार आमच्या पाठीशी आहे त्यांच्या अंतर्गतच आम्ही भव्य दिव्य अशी वर्षोवा अंतर कोलिवाडा फुटबॉल टुर्नामेंटचं आम्ही आयोजन केलेलं आहे तुमच्या नाही ना, याच्यामध्ये बघ याच्यामध्ये आमदार आमदार आमदारकीचे वर्षो विधानसभा मध्ये निवडणूक जी येते याच्यामध्ये कित्येक विरोधी पक्ष पण असतात पक्ष पण असतात बहुतेक पक्ष येतात पण ते जे ऍक्टिव्ह आम्हाला असं वाटतो कारण ऍक्टिव्हिटीज आपले सर्व पूर्ण वर्सवा कोलीवाडा मध्ये युवा पिढी जी आहे ती सर्व ॲक्टिव्ह असतील सर्व स्पोर्ट्समध्ये खेळत असतात क्रिकेट असो फुटबॉल असो व्हॉलीबॉल असो आता फुटबॉलचं मोसम आहे या फुटबॉल मोसमामध्ये पूर्ण आम्ही यंगस्टर आहेत जे की एस बॉईज पूर्णपणे आम्हाला असं वाटतं की आम्हाला दहा वर्षामध्ये पाठिंबा दिलेला आहे ऍडव्होकेट अवनीश तीर्थराज सिंग यांच्या अंतर्गत आम्ही जी टुर्नामेंट ऑर्गनाईज केले असा पूर्ण पाठिंबा त्यांचा आहे तर आम्हाला असं वाटतं की अवनीश तीर्थराज जी जे आपले वर्ष कोलीवाडामध्ये आलेले आहेत आपल्या समाजसेवेसाठी त्यांचा भरपूर मोलाचा वाटा असेच कार्य त्यांची भरपूर चालू होतील अशी आमची अपेक्षा आहे या कारणास्तव आम्ही त्यांना संधी देऊनशी आम्ही भव्य दिवशी अशी टुर्नामेंट ऑर्गनाईज केलेली आहे मला महिला मंडळात महिला मंडळला चांगलं वाटलं आहे आम्ही त्यांच्या आभारवाने आम्ही त्यांच्या पाठीशी खंबीरपणे महिला मंडळ उभे राहू राहणार आहे